सो गाइस सभी के साथ लाइक बटन दबाओ एंड अगर आपको नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है दबा विंटर मोड। इंटर मोड कहाँ से आ गया? कैसे खेलूं इसको? हेलो चलो विंटर मोड आना चाहिए। अरे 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 नंबर 4 आवाज नहीं आ रही अच्छे से। वाओ, मैं तो बस की करने जाऊंगी और कुछ नहीं। ए नंबर 4 हेलो हेलो। हाँ 2 नंबर। हेलो हेलो, कैसे हो? मंजे ना मैडम। हेलो सर। हेलो सर। सिर्फ मैडम की आवाज आ रही क्या? हेलो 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 मेरी बच्चे की आवाज आ रही है? क्या हो रहा है? बच्चे की आवाज आ रही है? हाँ? बोलो हेलो हेलो। ए कौन लेकर जा रहे हैं? कौन लेकर जा रहे हैं भाई? लीफ में बैठ के तुमको लीफ में बैठा दूंगा मैं। 2 नंबर। हेलो बोलो ना। वैसे तुम सब कहते हो अबे अबे अबे, कहाँ जा रहे हो? ज्यादा ज्यादा तो भैया। आप वॉइस चेंजर यूज कर रहे हो क्या? हाँ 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 वो इसका यूज कर रहे हैं। Karunakar Shetty, thank you for the 400 sticker. What's up? You know the Bangladeshi version of Jurassic Park is called कैसे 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 Dino ऐसे. What the hell? Means of what the fuck Dino has come. Lol. When you come in game, same feeling others get. Lol. GG man, GG. कैसे कैसे Dino ऐसे. अच्छा, nice one यार. बांग्लादेश से कुछ जो मेरे फ्रेंड्स उनको पूछना पड़ेगा ये सब क्या सीन है. हेलो न्यू प्लेयर। हेलो. न्यू प्लेयर कुछ बोल के नहीं रहा है? अरे क्या है इनके माइक से गंदी आवाजें आ रही है सड़ी सी. देखो से वॉइस चेंजर लगाया है। रुको फिर चेंज करता हूँ मैं। नहीं नहीं, अच्छी है, मुझे तो अच्छी लगी। नहीं नहीं वो तो भाई को अच्छी नहीं लग रही वैसे। हाँ हाँ, भाई को अच्छी नहीं लगी। माइक रुको मैं चेंज कर देता हूँ 2 मिनट में। हेलो आ अब आ रही है अब आ रही है रही है मुझे। आ रही है। मला मला शैतान का साला बोलो हम वहाँ का डांस करते हैं। क्या हो रहा है? सीधा ऐसे हमारे तेरे काशी बेबी आई मीडिया अबे मैडम गन अरे ये क्या बोल रहा है भाई? बेबी आई मीडिया। मैडम बोल रहे वैसे मेरी एक गर्लफ्रेंड है ना। भाई मैं कैसे स्क्वाड में आ गई हूँ? कोई नाक से बात कर रहा है, कोई वॉइस चेंजर लगा के बात कर रहा है। सही है। नहीं ये क्या घर जाके नहाए हो और एक बच्चा है। तूने मोहब्बत ये बनाई क्यों है? वाह वाह वाह। अरे कितने पिछवाड़े पे लात मार दी क्या? पीछे वाले में लात मार दी कोकने। किसी ने पीछे वाले में लात मार दी। क्या वैसे तुम यार सब बिंदास लगते हो बिंदास। ऐसे भी क्या जल्दी है खाने के लिए कुछ दे दो बाबा। भूख लगी है जोर से
मम्मी खाने दो दाल भात। खाने दो, भूख लगी है खाने दो। स्वाद मसाला। बड़ा So done. क्योंकि हम डोरेमोन है, हम निंजा हथौड़ी है। निंजा हथौड़ी का गन नहीं मिल रही। चल मैं आपको वॉइस सुना देता हूँ, ओके? हाँ अबे सुनो सब मेरे साथ एक साथ गाना, ठीक है? गाना सब मेरे साथ एक साथ गाना गाना के। रजनीगंधा क्या काय में डंडा? काय में डंडा? एक नंबर बोलो ना विक्स की गोली लो। विक्स की कोई गोली विक्स लो। का गाना गा रहा है। वाह वाह वाह, क्या हो रहा है? ना मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। की गोली लो और गान पे ठक ठक करो। विक्स की गोली लो, इसके पिछोड़े में लात मारो। गर्लफ्रेंड ही नहीं है यार, ये किसी की बनानी है गर्लफ्रेंड। कैसे विस्क की गोली वहाँ मिलती है? पहले पास हो जाओ 10th स्टैंडर्ड, फिर बनाओ गर्लफ्रेंड। एक नंबर कितना आवाज घंटे बता रहा है सर ना सच पे। और तू क्यों उनके पीछे टिकटॉक का गाना चला दो। कौन बोल रहा गर्लफ्रेंड को? कौन बोला? तेरा उठता भर गए। टिकटॉक का गाना आ रहा, आप भी बंद करने। चलो टिकटॉक करा दे। हेलो, अरे बैठो रे बैठो। हेलो अच्छा मुझे रियल आवाज सुननी है आपको? अरे रब्जोन बैठो। आता हूँ, रुको तो सही। प्लीज हो जाए। मुझे ऐसा लग रहा है ना, हम चारों के चारों मरने वाले हैं अब। और मुझे तो गन ही नहीं मिली। ओ, अब मैं क्या करूं, मेरे को गन नहीं मिली। ये आपकी असली आवाज है? हाँ मेरी असली आवाज है। वाह। पर मम्मी तू तो चाहे ब्याह जाती नहीं, वहाँ ब्याह देती नहीं। गाली मत दो। अगर मैं गुस्सा हो गया ना तो सारे प्रो प्लेयर को मैं मार दूंगा पबजी में, और चिकन डिनर लेके ही रहूंगा। अरे सामने बंदा है। भीतर माफ करो। नंबर आती अरे आना उतर तो नहीं। नंबर को मार बॉम्ब में के मार दो उसको। ओए कोई नहीं, जाओ पड़ा। अब भाई हारो चलो। बाबा चिकन डिनर लेना है। सामने घर में रेड घर में। Enemies ahead. पता है यार। Let's go. आजा सामने चलो। यार मेरे को गन नहीं मिली अभी तक। अरे
मेरे पास आ जाओ, सबके सब बच जाओगे। हम अरे दोनों यार। pro player हैं, हम यूट्यूबर हैं। यार कोई गन तो दो एक। कौन क्या यूट्यूबर है? चाहिए? I love अभी नंबर 1 अकेले जा रहा है भिड़ने, आ जाओ इसको हेल्प करते हैं। वैसे 2 नंबर तुम्हारे पास फोन कौन सा है? मेरे पास हाँ नोकिया। एक पूरा एक नोकिया। कीपैड वाला या टचिंग? कीपैड वाला, कीपैड वाला। Enemies ahead! कीपैड वाला। तो उसमें तो एचडी आता होगा ना? उसमें तो क्या एचडी, क्या अल्ट्रा एचडी आता है। हाँ अल्ट्रा एचडी। मेरे फोन पे चाहिए मेरा लोन 3 नंबर ले नाइस। ओके ओपी। मुझे मारो रेल तुझको भी पता है मैं कौन हूँ? चाओ का बादशाह। तुम बहुत प्रो प्लेयर हो। मुझे याद है। ओ मेरे सामने वाली खिड़की में। अभी सबके सामने यहाँ पे इंडियन आइडल चले जाओ, सच्ची बकचोदी पेल रहे हैं यहाँ पे। एक लड़ अरे वाओ क्या हो गया? गन कैंपर वाओ बोल रहा हूँ, वाओ। गांड पे लात मारो कोई। कल मारी थी मॉम ने मारी थी। Let's go! कल मॉम ने मारी थी, पीछे वाला लाल कर दिया। कदम कर ऐसे बहुत चिल्ला रहा। ओ भाई। ओ भाई साहब बहुत सही था ये। पीछे से अभिषेक अग्रवाल, थैंक यू पता पट्टी, क्या हाल चाल है? उसका नाम क्या है पता है? मैं एचडी मूवीज डाउनलोड करता हूँ, बताया तो था 10-20 GB की। अरे हाँ ब्रो, याद है। आपका मेरा नाम है एंजल प्रिया। एंजल। अभी भाई आप वीडियोस की वीडियो ओपन करके बोलते हो जाओ मैं भी रिपोर्ट वॉइस चेंजर यूज डिसलाइक कर रही हूँ। करो, बट मैंने बहुत मेहनत से ब्लॉग बनाया है मीटअप का। प्लीज मेरा चैनल ओपन करके थोड़ा सपोर्ट कर दो प्लीज भाई। ब्रो मैं आपके चैनल को ओपन नहीं कर सकता, ऑन स्ट्रीम वीडियो चालू नहीं कर सकता, जस्ट बिकॉज कुछ सेफ्टी रीजन के कारण। एंड जैसे ही आपको सब पता चला तो मैंने वैसे ही सबको बोल दिया जाने लगा। गाइस जिसको भी दिल्ली वाला मेरे पास special वाला है। मीटअप ब्लॉग देखना है ना, क्या नाम है, ब्रॉन्क्स आईटी ने डाला हुआ है, नहीं आप झूठ बोल जरूर रहे चेक हो, करना। आप लड़की हो नहीं तो मैं न्यू प्लेट तो फुल गुटका वाला है। वो मेरे सामने वाली खिड़की में। अभी सुनो ना, स्नो में चलते ना, आओ ना यार। क्या कर रहे हैं हमने यहाँ पे, बोर हो रहा है। हाँ स्नो में चलो चलते हैं। चलो चलो पहले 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 मैं जो गाना गा रहा हूँ उसके आगे की लाइन गा के सुनाओ, तभी जाऊंगा मैं। हाँ ठीक है, नंबर 3 गाएगा। मेरे सामने वाली खिड़की में। अरे जोर से आवाज नहीं आ रही, जोर से आवाज नहीं आ रही। मैं जोर से हमने बोलूंगा पता ना, नहीं। मम्मी फिर लाल कर देगी मेरे को। आ जाओ कहीं फ्लेयर में जाना है या पहाड़ में जाना है? अभी पहाड़ में चलो यार। फ्लेयर फ्लेयर फ्लेयर। अबे यार ओ मेरे सामने वाली खिड़की में। Enemies ahead! कौन चला रहा है? आता है स्लो में ये वन करने अमन नहीं मजा आती रमवानी। अरे रमवानी मज्जानु लाइव। अरे यार तुम लोग बकचोदी कम करो, हम लोग मर जाएंगे ठीक है। अरे जूस पीवानी मज्जानी लाइव। Enemies ahead! अरे भौक में क्या आने में। शांतवान की अरे जोर से गाना का सुनाई नहीं आ रहा। Enemies अरे ahead! मॉम फिर से लाल कर देगी। अरे नहीं करेगी यार। यार मेरे को लाल होने से बहुत डर लगता है यार, कैसे मारती है मॉम, पटाक पटाक।
पटा पट्टा से पिछवाड़ा शॉट। अच्छा अच्छा, वैसे ऐसे ही मारते ना। हाँ ऐसे ही मारते हैं, लेकिन हमारी हलने की कोई कैपेसिटी कम नहीं, हेडशॉट तो पड़ लगता ही नहीं। अरे बहुत हार्ड। ओ सामने गाड़ी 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 सामने गाड़ी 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 सामने गाड़ी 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 गाड़ी। स्केटिंग नहीं करने देंगी वो। अभी वो तो स्केटिंग करने जा रहे हैं यार, मजे करने दो उनको। छत हमारा मुझे निकाल देगी वो, उसको मारना ही पड़ेगा। वो देखो देखो, नहीं नहीं क्या मेरे पास उजी है यार, हम सो Enemies डन। ahead! यार, हम सब मर जाएंगे। अबे अबे अरे what the- कौन है ये ड्राइवर? अबे अभी पीछे वाले को देखो, पीछे वाले को देखो, घर में गए वो। गाइस पीछे भी बंदे गए, अरे सामने। बहुत लेते हैं, बहुत लेते हैं। Enemies ahead! अबे कोई 5 के एमो दो। स्नाइपर मुझे भी चाहिए। कितने की गोली चाहिए? 5 एमो। 5.5। हाँ हाँ, ये लो, मेरे पास आ जाओ। कहाँ हो आप? हाँ यहाँ वहाँ रहा, इंडियन आर्मी। थैंक यू। फक हाँ फक। वैसे हो जा। यहाँ आता है। Enemies ahead! अभी कोई स्नाइपर है क्या किसी के पास? हाँ मेरे पास है। आप दोगे? इसको हाँ, छोड़ दो। इधर आ जाओ, इधर आ जाओ मेरे पास। ओह शिट, इसको पड़ी। अबे पीछे आ जाओ यार, इधर आ जाओ, पीछे आ जाओ। बे नंबर 1 अकेले मत जा। अरे मेरा लैग हो रहा है। सामने सामने बंदा। ओ भाई, एक और सांप है पीछे। तो कैंप पे फोन मिल गई। कहाँ है बंदा? मार्क करो कोई। कहाँ जा रहा है न्यू प्लेयर? नाइस। अभी दूर वाले बंदे।
ये 6x इसमें किसको लेना है? नहीं थैंक यू। अगर गोली चाहिए तो बोल देना। ओके ओके अरे गाना गाओ रे। अब माफिया भेजा। अबे आ जाओ रील रोडिंग करते क्या बोलते हैं रेलिंग। Search for vehicles. मैं इधर जा रही हूँ बाय बाय। कोई आ रहा तो आ जाओ। भाई लिफ्ट में जाने दो, लिफ्ट में। हाँ मुझे जाना है। चलो हम दोनों लिफ्ट में चलते हैं। हाँ सब चलेंगे। एक नंबर का नंबर गाड़ी वन। बहुत नंबर 1 आना। वाह मुझे अकेले छोड़ दिया। अरे जोन के बाहर है वो। अबे एक बार। हाँ ना जोन के बाहर जाके आ जाएंगे वापस। चलो बाय। बाय बाय। वैसे तुम्हारी Oh, गन shit. कैसी है? अभी Same to same. काटेगा देखिए ना। जोन काटेगा। हमने गलती की आके। हाँ जोन तो काटेगा हमें। कोई बात नहीं, ये लो थोड़ा सा तुमको दे देता हूँ मैं। ये तो क्या है। अभी हम कैसे जाए वापस? अभी शिट हम बहुत हाँ मर ना स्केटिंग जाए। करते करते वो पास आना, स्केटिंग कर लेना तुरंत। नहीं काटना चाहता। चलो वापस बैठो आ जाओ। अरे स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा? जरा जाओ मेरे पास। क्या करना है? चलो स्केटिंग के पास। अबे शिट वाट है। छत भाग। वाह मजा आ रहा है। अभी वो बिना हमें लेके छोड़ गया। कोई बात नहीं, इसकी कोई जरूरत। ओ मैं तो निपट गया उससे। ओह शिट। हेल्थ बढ़ाओ। चलो 2 नंबर चलो। आ रही हूँ हेल्प कर रही थी मैं। Enemies ahead. अबे वाह ग्रास में भी स्कीइंग कर रहे हैं हम। नो पट्टा से। ये कौन था? अबे नंबर 4 ऑफलाइन चले गया। हाँ बेचारा। बचाओ जो वाह। आवाज इतना ना ले। अबे यार तुम ऑफलाइन क्यों गया फिर? मैं ऑफलाइन हो गए थे यार, आ जाओ ना ऐसे। गच्चो नंबर पे आ रहा है गच्चो। शायद। चल दिया। अभी जोन स्टार्ट हो गया, रेप करके कुछ फायदा नहीं है।
पर तू आ तो सही पहले मेरा को बचा ले। चलती रहे तेरे पास हाँ हेल्प किट तो लगा नहीं यार। ना कौन अबे होता ना वो मर मत जाना तुम दोनों। ले बचा खाऊ ना गाड़ी नहीं है। नंबर 1 गाड़ी है क्या? गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल। गाड़ी वाला आया घर से ये माल को निकाल। कौन किसकी माल को निकाल? तेरा माल है बे मीठे। अरे मेरा माल तू है रे, तेरे को ही निकालता रुक। अपना माँ का निकलता हूँ। आजा आजा तेरी माँ को निकालता इधर। 4 नंबर है उखाना और पूरा स्क्वाड चढ़ गया गाइस, पूरा स्क्वाड चढ़ गया यार। फक यार, उनका एक बंदा नॉक किया थी मेरा। तू क्या मेरा मैडम क्या कर रहे हैं आप? तुम्हारा तेरे को एक नंबर प्लीज बोलो मन के तो सर क्या तुम्हें मैडम ऊपर जा ऊपर जा ऊपर जा। बता रहे ना बेडरूम में आवराड एयरपोर्ट पे रे मारना रे नुबड़े मारना। तू नुबड़ा सा मर गया पहले और कह रहे नुबड़ा। अरे 2 किलो वाले बॉट। तू तो ये 0 RP वाला बोट है साला। 0 RP वाले बॉट। अरे अरे कसा खेल रहा है, अरे कसा खेल रहा है। ये देख ये बॉट हरकत देख, अरे अरे वाह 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 वाह। ओह ओह प्रो, अरे प्रो। ना हो करे दे वो फोन है ले प्रो 2 नंबर को बोल मैडम मैडम नीचे है हमारा फैन M24 दे यार M24 दे मेरे ए मत दे मत दे। बंदे आया बड़ा एक टीडी वाला बॉट M24 चलाएगा। मैं उन्होंने मैडम कितने दिया एटीएम लगा था बोलेगी नहीं क्या बोलेंगे आओ चचा बहन बोला हाँ बिग फैन में शार्ट देते से क्यों होने वाले हैं ब्रो? अभी तो आपको शार्ट दिया कितना? अबे कौन चिल्ला रहा है? सैम इज प्लेइंग। कुछ और चीजें बोलने के लिए आपके पास ब्रो? पिछले कितने दिन से एक हफ्ते से 2 हफ्ते से एक ही चीज चल रही है आपकी चैट पे, आई एम लाइव ब्रो। कुछ हाय हेलो भी बोल लिया करो यार। अरे क्या हो गया? वाह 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 वाह। लोग पीक करते हैं हल्का सा और ये पूरी बॉडी पीक करते हैं। अरे वाह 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 वाह, क्या बात है। वो देखो डायरेक्ट बाहर चले जाते हैं। अरे वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या गेम प्ले था।
वो तो फोन आया था ऐसे